देखिए मैं इसे टच कर रहा हूँ, ये अंदर छुप जा रहा है और मैं इसे तिरछा टेढ़ा कर दूंगा। आप देखिए ये अपने आप को किस सहारे, किस तरीके से ये आपको सीधा कर लेगा। देखिए, ये देखिए क्या, ये देखिए मैं एक बार और करके आपको बताता हूँ। देखिए मैंने इसको छुआ है, वो देखिए ये पलटा है। अब ये देखिए अपने आप को निकालेगा, निकाल के ये देखिए किस तरीके से, ये भी प्रकृति का बहुत बड़ा करिश्मा है।